आज हम बनाने के लिए आए हैं ये वर्लपूल फ्रिज को। पूरा देखने में एकदम चकाचक लग रहा है और कस्टमर भी जो है इन फ्रिज को अच्छी तरीके से मेंटेन किए हुए हैं। हालांकि ये नीचे में थोड़ा सा रस्ट हो गया है। बताया जा रहा है कि 3 साल हुआ है मशीन परचेस करके, खरीद करके कस्टमर को हुआ है 3 साल। फ्रिज अगर आप देखेंगे तो पूरा मेरे बराबर का है, सिंगल डोर का है, सिंगल डोर का फ्रिज है जो कि मेरे बराबर का है। इसका हो गया है कंप्रेसर खराब। हम लोग कंप्रेसर ले करके आए हैं। ये वर्लपूल का कंप्रेसर है रिलायंस की तरफ से। और इसमें डलेगा 600 नंबर का गैस। तो जुड़े रहिए, देखिए किस तरीके से हम काम करते हैं और हमारा क्या तरीका है काम करने का।
फ्रिज हम लोग कंप्रेसर लगा करके रेडी कर चुके हैं और आप देख सकते हैं इस तरीके से हम लोग काम कर लिए हैं। हम लोग पानी भी रखे थे इसमें बर्फ बनाने के लिए, चेक करने के लिए किस तरीके से हो रहा है। मैं आपको खोल करके दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं कूलिंग बहुत जबरदस्त तरीके से आ गया है। कूलिंग इस तरीके से होना चाहिए कि आपका हाथ पिछल जाए पर आपके हाथ में पानी ना आए, तब जा करके उसको कूलिंग बोला जाएगा। कूलिंग भी होना चाहिए पर आपके हाथ में पानी एक जरा सा नहीं आना चाहिए। देख रहे हैं आप, मेरे हाथ में किसी तरह का कोई पानी नहीं है। हाँ, यही पानी अगर मैं ले करके हाथ में अगर फ्रिज पे रखूं तो ये चपकना चाहिए। इस तरीके का कूलिंग आप देख सकते हैं, मेरा उंगली चपक चुका है। और अगर नॉर्मली आप ऐसे अगर हाथ डालेंगे, सूखा हाथ अगर रहेगा तो आपका हाथ पिछलना चाहिए पर हाथ में पानी नहीं आना चाहिए। ये होता है परफेक्ट कूलिंग।